दोस्तों, हम जब भी खुश होते हैं तब ऐसी कोई ना कोई एक्टिविटी करते हैं जिससे हम यह दर्शा सके कि हम खुश हैं। और ये सिर्फ हम ह्यूमंस ही नहीं बल्कि बहुत से प्राणी मात्र भी करते हैं। जैसे कि हम बात करें पीकॉक की, तो जब भी बारिश होती है तो वो नाच के यह दर्शाता है कि हम वो खुश है। तो क्या ऐसी कोई प्रजाति है जो कि गाकर यह दर्शाती कि वो खुश है? तो मैं आपको बता दूं, पैरट की नाम की KEA की नाम की एक ऐसी प्रजाति है जो कि जब उनका मूड अच्छा होता है तब वो गीत गुनगुनाते हुए यह दर्शाती है कि वो खुश है। दोस्तों, क्या इसके पहले आपको ये फैक्ट पता था? अगर नहीं पता तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और हाँ, ऐसे मजेदार और नॉलेजेबल वीडियोस के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।